my channel, and today I'm coming to Mehrun Lake in Jalgaon, and Jalgaon is my native place actually. So today I'm going to show you the view of Mehrun Lake. And basically Mehrun Lake is a natural lake situated in Jalgaon. The lake is a hangout place for all Jalgaonkars. And also this lake is considered as one of the most interesting picnic point in Jalgaon region. There are many parks near lake which attract people. एंड ये लेक इसीलिए फेमस है क्योंकि यहाँ पे रावण दहन किया जाता है दशहरे के बाद, हम लोग जो सेलिब्रेट करते हैं। एंड दूसरा कि गणपति विसर्जन के लिए ये लेक जलगांव में बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। सो व्हेन यू एंटर इन मेहरून लेक रोड यू विल सी द ट्रैक ऑफ मेहरून लेक। ये इन्होंने बहुत अच्छा जॉगिंग एंड वॉकिंग ट्रैक बनाया है। ये प्रॉपर ट्रैक है और ये इतना जो पैच है ये अराउंड 100 मीटर्स रहेगा। एंड इसके आगे जो है ये कम्प्लीटली रोड है और वो रोड पूरा सर्कल में जाता है ये लेक के। एंड वो अराउंड 3 to 4 किलोमीटर्स का होगा। So guys, I'm just showing you the area of Mehrun Lake and ये जो है ये है complete वो ट्रैक जो मैंने आपको बोला 100 to 150 मीटर्स का होगा। ये आप देख सकते हो। Trust me guys, this place is very beautiful and आप जब यहाँ पे जाओगे तो आपको बहुत ज़्यादा पीसफुल फील होगा। So this is the main view of मेहरून लेक। और हम लोग यहाँ पे थोड़ा पानी कम था सो हम लोग ने अंदर जाके मतलब नीचे हम लोग उतरे थे यहाँ पे। एंड वहाँ पे अंदर जाके हम लोग ने ये व्यू क्लिक किया है। एंड आप देख सकते हो बहुत ज़्यादा पीसफुल था सब। बहुत अच्छा लगता है इवनिंग में यहाँ पे। सो गाइज दिस इज़ माई टुडेज़ वीडियो एंड ये वीडियो बहुत शॉर्ट एंड सिंपल ये आपको मुझे दिखाना था स्पेशली जलगांव जाके। सो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करो, सब्सक्राइब करो और शेयर करो। थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।